ऐ पीले पीले झुमके वाली लड़की, खोल देना तू अपने दिल की खिड़की। घड़ी में 12 बजने को है और रात और भी गहरा हो रहा। शांत और वीरानापन इस कदर छा रहा कि कोई भी सुकून से नहीं रह पा रहा। ये हाल तो इधर का है, जरा अपना हाल भी बता देना। याद आए जिसकी भी तुम्हें, उसका नाम अपने डायरी के कोने में ज़रूर लिख देना।